الله الرحمن الرحيم قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون آپ کہیں کون ہے جو اللہ کی زینت کو جو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالی ہے حرام کر سکتا ہے اور وہ پاک رزق جو اس نے پیدا کیا ہے کون ہے جو اس کے بندوں پر ممنوع کر سکتا ہے؟ آپ کہیں کہ یہ تو ایمان والوں ہی کے لیے ہے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں تو صرف انہیں کے لیے ہے۔ اس طرح سے ہم اپنی آیات کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے جو جاننے والے لوگ علم والے لوگ۔ آپ ان سے کہیں بلکہ میرے رب نے تو حرام کیا ہے فواحش کو، جو کچھ بھی اس میں سے ظاہر ہے اور جو کچھ بھی اس میں سے چھپا ہے، اور گناہ کو اور ناحق زیادتی کو، اور یہ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ جس کی کوئی دلیل اس نے نازل نہیں کی ہے، اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں وہ کہو جو تم نہیں جانتے۔ ہم نے ہر قوم کے لیے ایک سرحد مقرر کی ہے، تو جب وہ سرحد آ جاتی ہے تو نہ ایک ساعت کی تاخیر ہوتی ہے اور نہ ایک ساعت کی پہل ہو پاتی ہے۔ قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ، آپ پوچھیں اے رسول کہ کس نے حرام کیا ہے اللہ کی اس زینت کو جو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالی۔ ان آیات کا ما سبق جو گزر چکا ہے وہ آپ کے ذہن میں ہے۔ جو پچھلی آیات میں بات کی وہ یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے لباس کو نازل کیا ہے۔ لباس کا مقصد یہ ہے کہ وہ آپ کو زینت بخشے اور یہ کہ وہ آپ کے لیے ستر کو کام دے، دونوں مقصد۔ ایک تو یہ کہ وہ یواری تھا واتکم، آپ کو بچائے، آپ کے لیے ستر کا کام دے، اور ایک یہ کہ وہ آپ کے لیے سامان زینت بنے۔ تو اس سے اسلام کی اس فکر کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام دنیا کی جو آسائشیں ہیں یا جو دنیا کی اسباب زیب و زینت ہیں اس کو حرام نہیں قرار دیتا ہے۔ لباس کے عام مقاصد میں وہ یہ مقصد قرار دے رہا ہے کہ آپ زینت بھی اس کو حاصل کریں، حال یہ نہیں کہ صدر چھپا لیں۔ صدر چھپانے کے لیے تو کافی ہے کہ وہ تو ریشہ نہ کہا جائے تھے، بلکہ یہ کہ آپ کاٹ لپیٹ لیجیے آپ کا صدر چھپ جائے گا۔ اور نہ ہی صرف زینت مقصد ہے کہ لباس سے زینت تو کافی ہو رہی ہے لیکن مقصد حاصل نہیں ہو رہا صدر پوشی کا۔ تو دونوں چیزیں گویا کہ ہیں اسلام کے پیش نظر دنیا کے سامان زیب و زینت سے آپ کو محروم نہیں کرنا چاہتا۔ اور اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا تھا کہ بلکہ میرا رب تو توازن کا حکم دیتا ہے۔ قل امر ربی بالقسط، توازن کا وہ حکم دیتا ہے۔ توازن جب زندگی سے چلا جاتا ہے تو زندگی فحش کی طرف جاتی ہے۔ قل ان اللہ لا یامر بالفحشاء، آپ کہیں اللہ فحش کا حکم نہیں دیتا ہے۔ امر ربی بالقسط، میرا رب توازن کا حکم دیتا ہے۔ توازن جب زندگی میں نہیں رہتا ہے تو فحش کی طرف جاتا ہے۔ یہ ایک اللہ تعالیٰ نفسیاتی حقیقت بیان فرما رہا ہے۔ جب زندگی میں آپ کی توازن چلا جائے گا، یعنی آپ بہت زیادہ مادہ پرست ہو جائیں گے تو بھی آپ کی زندگی میں فحش آئے گا، اور دنیا سے آپ بالکل منہ موڑ لیں گے تو بھی آپ کی زندگی میں فحش آئے گا۔ دونوں باتیں، توازن کا اللہ نے حکم دیا ہے، فحش کا اللہ نے حکم نہیں دیا، کا مطلب یہ ہے کہ توازن سے محروم آپ ہوں گے تو فحش آئے گا زندگی۔ دنیا سے بالکل آپ سلام کر لیں گے تو آپ کے لیے دنیا بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو چیز بن جائے گی، پھر آپ کے پیر کسی وقت بھی لغزش کھا سکتے ہیں، اور دنیا میں بہت زیادہ آپ ڈوب جائیں گے تو آپ اللہ سے واقف ہو جائیں گے۔ دونوں چیزیں جو ہے توازن کے خلاف۔ توازن کا صحیح راستہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو متاثر رکھیں اور دنیا کی جو لذتیں ہیں، جو چیزیں ہیں، وہ آپ کے لیے کبھی ارمان نہ بننے پائیں۔ اگر وہ ارمان بن گئیں آپ کے لیے تو آپ کو کسی وقت بھی بہکائے جا سکتے ہیں،
उसी इस्लाम ने इंसान की फितरत की किसी भी चीज पर पाबंदी नहीं लगाई। जिस है आदमी की फितरत में आदमी चाहता है जिनसे ताल्लुकात को, निकाह को जो है जिससे ईमान करार दिया गया है, अच्छे मकान में रहने को आदमी चाहता है, इजाजत दी गई है, साफ सुथरा मकान हो आदमी का। हुजूर अकदस साहब ने खुद इरशाद फरमाया, बीवी के लिए आपने फरमाया कि साहबी से फरमाया कि तूने कमसिन औरत से शादी क्यों नहीं, यानी ताकि तुझे किसी तिश्नगी का एहसास ना होता, किसी कमी का एहसास ना हो। अगर तुम्हारे फारूक दिलान फरमाते हैं कि पानी जब भी पियो तो ठंडा पियो, ताकि जब वो घोट जाए तुम्हारे अंदर में तो दिल की गहराई से अल्हम्दुलिल्लाह निकले, अल्लाह के लिए जो है शुक्र के जज्बात दिल की गहराई से निकले। खुदा ताला की जिस कायनात में आप रहते हैं तो अल्लाह ताला ये चाहता है कि आप उसकी दुनिया में जब रहते हैं तो उसके लिए शुक्र के जज्बात से, अल्हम्द के जज्बात से भरपूर हो आप, और कोई तिश्नगी ना हो, कोई आपको बहका ना सके, आपकी किसी कमजोरी से फायदा उठाकर। शैतान जानता है आपकी कमजोरियां क्या है, आपको खाने की ख्वाहिश है, पीने की ख्वाहिश है, अच्छे जूते की ख्वाहिश है, अच्छे कपड़े की ख्वाहिश है, एक अच्छी बीवी की आपको ख्वाहिश है। इन चीज़ों पर अगर रोक लगा दी गई तकवा के नाम से कि आप बहुत मुत्तकी हो जाएंगे, शादी नहीं करने देंगे आपको, कपड़े नहीं पहनने देंगे आपको, खाना नहीं खाने देंगे आपको, मकान में नहीं रहने देंगे आपको, इससे क्या होगा? तकवा के नाम के ऊपर आपकी शख्सियत घुस जाएगी, आप सही जिंदगी नहीं पा सकेंगे। और जैसे रोजे में आप देखते हैं थोड़ी देर के लिए रोकता है अल्लाह ताला आपको पानी से, पानी कितना लजीज आपको लगने लगता है, पानी की शक्ल से आपको तरावट आने लगती है, ये होता है। तो अल्लाह ताला ने जो इंसान की बुनियादी फितरत है उस पर पाबंदी नहीं लगाई, तवाजुन का उसने हुक्म दिया है, और तवाजुन से जब हटते हैं लोग तो फौज की तरफ जाते हैं। चाहे जो लोग बहुत तकश्शुब के रास्ते पे चले, बड़े मुस्तकी परहेजगार बने, ईसाई पादरियों को देखिए उनके यहाँ चर्चों में क्या होता है, किस गाँव में क्या होता है, खिलाफ फितरत ताल्लुकात है, यानी जो नने आती हैं, जो राहिबाएं आती हैं उनके साथ जिनसे ताल्लुकात हैं, जिंदगी में तवाजुन नहीं है। जितना ज्यादा तकश्शुब दिखाते हैं लोग बाहर से, जितना ज्यादा मेकअप तकवा कर करते हैं उनकी खिलवतों में झांकिए, तो आप पाएंगे कि कभी पाएंगे। तवाजुन जो है जिंदगी की हकीकत है, उसको अगर आप सलाम करेंगे तो हो सकता है आप लोगों को मेकअप से धोखा देने में कामयाब हो जाएं, लेकिन फिर वाकई जिंदगी में आप उसके हक नहीं अदा कर सकते। तो अल्लाह तबारक तआला चूंकि आपका पैदा करने वाला खालिक और मालिक और आपकी नफ्सियात को जानता है, इसलिए उसने दुनिया की किसी भी लज्जत को हराम नहीं फरमाया है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद मरगूब था, उमदा गज़ाएं आपको मरगूब थी, और मीठी चीज़ से आपको मोहब्बत थी, मीठी चीज़ आप पसंद फरमाते थे, बल्कि आपने याद रख फरमाया कि अल-मुमिनु हलवुन युहिब्बुल हलवा, कि मुसलमान जो होता है उसकी जबान और बयान में गुफ्तार में मिठास होती है, और मिठास उसको हर चीज़ में पसंद होती है, ये आपने शायद फरमाया। और आपने एक हदीस में शायद फरमाया कि अल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ताला खूबसूरत है और जिंदगी में हुस्न उसको पसंद, खूबसूरती होनी चाहिए। एक सहाबी ने हुज़ूर से पूछा, हुज़ूर हुस्न से सवाल किया कि हुज़ूर इंसान चाहता है कि आदमी का कपड़े अच्छे हो, लिबास अच्छा हो, आदमी चाहता है कि उसका जूता अच्छा हो, क्या ये तकब्बुर है? ये पूछा हुज़ूर से, तो आपने शायद फरमाया नहीं, इन्नमल कब्र जिब्रु मतल हक, आपने शायद फरमाया तकब्बुर इसका नाम नहीं है। अच्छा अच्छा जूता पहनने को दिल चाह रहा है, अच्छा कपड़े पहनने को दिल चाह रहा है, इसका नाम तकब्बुर नहीं है। कब तकब्बुर यह है कि तुम दूसरों को हकीर समझो, अपने को बर्तर समझो, दूसरों को कमतर समझो, और ये कि जब हक तुम्हारे सामने आए तो तुम उसको तस्लीम ना करो, वहां पर तुम्हारी खुदी और जो गुरूर नफ्स हाइल हो जाए कि नहीं मैं इसको नहीं मानूंगा, एक बात का इनकार कर दिया है तो बस कर दिया है, तस्लीम नहीं करूंगा, इसका नाम तकब्बुर है। आपने तो तालीमात जो है इस्लाम की इस बात पर शाहिद है कि इस्लाम तवाजुन का दीन है, तवाजुन का मजहब है, और ये इस्लाम का इम्तियाज है। दुनिया के दीगर तमाम मजाहिब इस खसूसियत से महरूम है। ये बात एक समझ आने वाली बात है, यहाँ अल्लाह ताला सवाल फरमा रहा है इन आयात में इसी बात का। कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि लती अख़रजल इबाद, आप इनसे पूछें दुनिया वालों से, रसूल कौन हराम कर सकता है अल्लाह की उस जीनत को जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए निकाली है, अख़रजल इबाद रिलीज की है, जो निकाली है अपने बंदों के लिए, वतय्यिबातिन मिनर रिज़्क, और जो पाक रिज़्क उसने पैदा किए हैं कौन उनको हराम कर सकता है? ये सवाल अल्लाह ताला ने आपके सामने रखा है, और ये एक टर्निंग पॉइंट है आपकी फिक्र में। आप सोचें ये सवाल अल्लाह ताला किस बात को समझाने के लिए रख रहा है। इस्लाम इस दावे के साथ दुनिया में आया है कि वो दुनिया की तस्कील करेगा और तामीर करेगा, और उम्मत मुस्लिमा जो है वो क़यादत के मंसब पर फायज की गई है, दुनिया का सारा काम वो चलाएगी, गैरों के तहत गैरों के दिए हुए हुकूक के तहत जिंदगी बसर नहीं करेगी।
भीख की मांगी हुई जिंदगी गुजारा नहीं करेगी, अपने आप जिंदगी की तश्कील करेगी, अपने आप जो है जिंदगी का सारा सारा कारोबार चलाएगी। उम्मत मुस्लिमा इतनी जागृत से खलीफा, जब ये बात है कि कायनात में आप आए हैं खलीफा की हैसियत से और अल्लाह ताला ने आपको निजाम आलम का ताजदार बनाया है आपको कि आप संभालें, आप कंट्रोल करें पूरी कायनात को, ये जिम्मेदारी आपके ऊपर है। शुहदा अल नास आप बनाए गए हैं। जब इस दावे के साथ आप दुनिया में आए हैं कि दुनिया का इंतजाम मैं संभालूंगा, तो ये कैसे मुमकिन है कि आप दुनिया से भागकर दुनिया का इंतजाम संभालें? मुमकिन नहीं। इंसान की फितरत को कुचल दें आप और दुनिया का इंतजाम संभाल लें? दुनिया का इंतजाम अपनी फितरत को कुचल के कैसे संभाल सकते हैं? अगर दुनिया में निगाह पे पाबंदी लगा दी जाए तो ना बांस जाएगा ना बांसुरी बजेगी, फिर निजाम ही कैसा है? कैसा निजाम? निगाह पे पाबंदी लग जाएगी तो आदमी पैदा नहीं होंगे, चेहरे झाड़ झंकार हो जाए तो बहुत खूबसूरत माशा वजूद में आएगा, लोग कपड़े पहनना छोड़ दें, टाट बोरी लपेटे फिरे, फिर ये सब काम कौन होगा, कौन करेगा? खूबसूरत मकानात, आर्ट की तख्लीक, सड़कों की तामीर, नई नई तराश खराश, तमद्दुन में नए नए गोचे कौन निकालेगा? अगर ये सारी चीजें हराम हो जाएंगी तो कौन दुनिया को कंट्रोल करेगा? फिर खुदा को तो ये काम आपसे कराना है, आपके हाथ में देना है। जब आपके हाथ में देना है तो ये चीजें हराम कैसे हो सकती हैं? जो आपके नफ्स के तकाजे हैं वो आपके ऊपर हराम कैसे किए जा सकते हैं? नई नजार बिलकास से भरपूर चला जा नहीं रहा है, ऐसे लोग जो है दुनिया में कौन सा इंकलाब ला सकते हैं? हमारे फारूक ने साथ फरमाया, हर उसमें एक हिकमत होती है। आप गौर फरमाएं, आपने शायद फरमाया कि अपने बच्चों से कहो कि घोड़े पर हमेशा कूद के सवार हो। फारूक ने फरमाया घोड़े पर हमेशा कूद कर सवार हो, ये आपने शायद फरमाया। क्या यानी ताकत आए? ये नहीं कि मरगिल्ला किस्म का एक दिन है कोई, हरम की चोटियों में एक दिन परवरिश पाया है। उर्दू ने शायद फरमाया अल्लाह युहिब्बुल मुमिनिल कवी, ताकतवर मुसलमान खुदा को पसंद है, कमजोर मुसलमान खुदा को पसंद नहीं है, ताकतवर मुसलमान पसंद है। ये आपने शायद फरमाया। और आपने फरमाया तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो नमाज की तलकीन करो और उन्हें निशाना सिखाओ, तीरंदाजी सिखाओ और उन्हें घुड़सवारी सिखाओ। और उसमें यानी आपने ये भी तफसील नहीं फरमाई है कि लड़के हों या लड़कियां, अपनी औलाद को घुड़सवारी सिखाओ, निशानेबाजी सिखाओ, उन्हें तैरना सिखाओ, सिबाहा आपने फरमाया अपनी औलाद नमाज की तलकीन के साथ साथ। तो नमाज वाली हदीस तो आप सुनते रहते हैं लेकिन ये नहीं, ये वाला हिस्सा नहीं सुनते हैं आप, और ना ही हम ऐसा तबीयत करते हैं अपनी औलाद। औरतें तो माशाल्लाह हमारी हुई अल्लाह होती है अल्लाह, वो क्या कर सकती है? हुज़ूर अकदस सल्लम जो है हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा को आपको मैं बताऊं, जब हजरत अली मुर्तज़ा ने भेजा है जंग जमल के बाद, जब ऊंट की जंग हुई और हजरत आयशा ने कमान की फौजों की, और उसके बाद फिर वो बाद में वापस भेजा गया मदीने, तो उनके साथ घुड़सवार औरतों का बाकायदा एक दस्ता भेजा हजरत अली मुर्तज़ा ने, घुड़सवार औरतों का दस्ता हिफाजत के लिए अमीर उम्मुल मोमिनीन की, वो पहुंचा कर जाए मर्दाना लिबास में। ये था इस्लाम की तहजीब, ये थी हमें जो कुछ मिली है ना, ये जो कुछ हमें एक रिवायती अंदाज की तहजीब मिली है, गलत तौर से हमने इसको इस्लाम के लेबल लगाया है, ये नहीं है इस्लाम की तहजीब। तो ये तारीख इस्लामी के मुताले की जरूरत है। तमाम जंग के मैदानों में हम देखते हैं कि हमारे यहाँ की औरतें जो हैं वो तो बहस करते हुए कुर्बानी के अंदर भाग लेती हैं कि और निकल लेती हैं कि सखू निकल रहा है, सखू निकल रहा है, और वो मैदान जंग के अंदर मच के भागी फिरती थी लिए और जख्मियों की मरम पट्टी करती थी, ऐसी शेर शेर थी। और हजरत में हमारा जंग के अंदर खड़ी है हुजूर अकरम सल्लम के बिल्कुल सामने और तीरंदाजी हो रही है और काफिर आ रहे हैं तलवार लिए, तो उनकी तलवार से मुकाबला करनी है, ठीक है, चारों तरफ से काफिरों में घिरी हुई है। जब ये किरदार आपके सामने आते हैं ना, इसलिए नहीं होते हैं सुबहान अल्लाह और माशाल्लाह का क्या गुजर रहे हैं, इसकी आड़ में इसके जरिए आप ये देखें कि वो कैसा माशरा था और कैसा माहौल था। हाय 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 क्या चलेगा, वो बात खत्म हो गई, ये नहीं है। कौन सा माशरा था जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तश्कील दिया था? एक औरत खड़ी हुई मर्दाना वार जो है मुकाबला कर रही है और आपके कंधे पे जख्म लग रहे हैं, हर जगह जख्म लग रहे हैं, एक काफिर आया हुजूर के ऊपर हमला करने के लिए, टांग पकड़ के खींच दी घोड़े के ऊपर और पैदल थी वो घोड़े पर थे और खूब मुकाबला करती नहीं, और बाद में फरमाती है बस कमी उस दिन ये हो गई कि मैं पैदल थी और वो घोड़े पर थे, अगर मैं भी घोड़े पे होती तो जरा बराबर का मुकाबला हो। यह जिम्मा हमारा साथ संभाल रही है, ये हमारी खवातीन जो इस्लाम ने पैदा की। तो जब इस्लाम का दावा यह है कि वो कायनात को और पूरी दुनिया को कंट्रोल करने के लिए आया है, तो अगर वो आपको पाबंदियां लगा दे, कपड़े नहीं पहन सकते, चीजें नहीं खा सकते, खाने नहीं खा सकते, ताकत की चीजें नहीं खा सकते, आप खुश रोटी खाएंगे जिसको 2 दिन तक पानी में भिगो लिया गया हो वो भी बकायदे जरूरत खाएंगे,
ज्यादा से ज्यादा ज्यादा बिल्कुल नहीं खाएंगे, बस जितने आपकी जिसमें जान का सिलसिला बाकी रह जाए बस इतना खाएंगे। इसको आपने मना फरमाया, हुजूर अकरम ने खुद तवाज़ुन की हुदूद बयान फरमा दी। आपने फरमाया खाना खाओ तुम इतना खाओ कि उसमें पानी पियो, खाना खाओ और उसके बाद भी कुछ भूख बाकी रह जाए। ये है तवाज़ुन की हद। ये नहीं है कि बस एक जो है टुकड़े लिया रोटी का पानी में भिगोया या नमकीन पानी में और खा लिया, तब खा के कभी जो है कौन सी ऐसी जवान नस्ल पैदा होगी उसको खाने के बाद की जो दुनिया के ऊपर इस्लाम का झंडा लहराएगी। और अगर मान लीजिए फलसफे को मान लिया जाए, इस फलसफे को मान लिया जाए कि हमें कुछ दुनिया में नहीं करना है, दूर रहना है, सारी चीजें गंदी है नापाक है, दुनिया दुनिया गंदी नापाक है, कुछ छोड़ना है, खाना नहीं, कुछ पीना नहीं, कपड़े पहनना नहीं, मुंह भी धोना नहीं है, मौका लगे तो दांत भी मांझना नहीं है ताकि नेकी का पूरा सर्टिफिकेट मिल जाए, तो क्या तस्वीर हम दुनिया के सामने पेश करेंगे। और दुनिया से हम यूँ कहेंगे हम दुनिया को कंट्रोल करने के लिए आए, कपड़े नसीब नहीं दुनिया को हम कंट्रोल कर रहे हैं, मुंह धोया नहीं दुनिया को हम कंट्रोल कर रहे हैं। दुनिया मान लें किस दावे को तस्लीम कर ले, कभी तस्लीम नहीं करेगी। जो कौम इकामत दीन और जो है निज़ाम इस्लामी की बात करे तमाम दुनिया में फैलाने की और ये कि हम हैं दुनिया के लिए मनसब क़यादत पर फाइज किए गए हैं, वो कभी भी जो दुनिया के हक़ाइक़ हैं उनसे सबसे नज़र नहीं कर सकती। तो ये बुनियादी जब इस्लाम ने जो आपको मनसब दिया है इंसान को, उसका बुनियादी तकाज़ा ये है कि अल्लाह ताला आपसे ये सवाल करेगी कौन है मन हर इबादी बस ये बात ही दो चीज़ें हैं, एक अल्लाह की जीनत और एक सही बात है, और इसमें एक इशारा है अल्लाह ताला दे रहा है। जिस चीज को मैंने तैयबात कहा है यानी पाक कहा है, जिसको मैंने हलाल किया है, तैयबात वही चीजें हैं जो खुदा ने हलाल की है। जिस चीज को मैंने हलाल किया है वो चीज तुम्हारे लिए नुकसानदेह हो कैसे सकती है। हलाल चीज जो है ये मेरी रूहानियत खत्म हो जाएगी, इससे रूहानियत के लिए बड़ी नुकसानदेह है। ये शहद मैंने पी लिया, शहद मैंने खा लिया, मुमकिन हो तो कड़वे से कड़वा बदमजा से बदमजा चीज खानी चाहिए, वरना रूहानियत को नुकसान हो जाएगा। तो अल्लाह ताला आपसे सवाल फरमा रहा है कि जिसको मैंने तो ये बात कहा है और जिसको मैंने हलाल किया है तुम्हारे लिए, क्या मैं तुमको जानता नहीं कौन सी चीज नुकसान देगी, तुम्हारी रूहानियत बर्बाद होकर रह जाएगी। इस्लाम के बजाय तुम जो शैतान के आलायकार बन जाओगे ये सब चीजें इस्तेमाल करके, मुझे इतना पता भी नहीं फिर भी मैंने हलाल कर दी ये सारी चीजें। जिन चीजों को मैंने हलाल किया है वो कभी तुम्हारे लिए नुकसानदेह नहीं है, और जिन चीजों को मैंने निकाला है रिलीज किया आखिर इबादी जीनत के लिए मैंने इजाजत दी है वो कभी तुम्हारे नुकसानदेह नहीं है। अपना हवाला अल्लाह ताला चीज दे रहा है, कुल मन हर्रमा, तुम कहो कौन हराम कर सकता है जीनत अल्लाह, अल्लाह की जीनत को, अल्लती अखरज इबादी, जो उसने अपने बंदों के लिए निकाली है। ये चीजें ज़बाने हाल से बता रही हैं कि ये बंदों के लिए निकली हैं, निकाली गई हैं, पुकार पुकार के कह रही हैं कि हम खाने के लिए, हम इस्तेमाल के लिए, हम ज़ेब ज़ीनत के लिए फूल इसलिए खिले हैं कि इनको सूंघा जाए, कि इनके इनके अंदर जो अल्लाह ने पेंटिंग की है उसके जरिए खुदा की मार्फत हासिल की जाए, इसलिए है। ये चीजें पुकार पुकार के कह रही हैं, ये बंदों के लिए निकली हैं, और दुनिया में क्यों नहीं है, चांद के ऊपर क्यों फूल नहीं खिलते, चांद पे फूल क्यों नहीं खिलते हैं, चांद पे नाच और गजाएं क्यों नहीं उगती हैं, चांद पर बारिशें क्यों नहीं बरसती हैं, क्या बात, चांद पर ये शफक क्यों नहीं निकलती है, चांद पर हुस्न क्यों नहीं है इतना जितना दुनिया में है, ये डूबते हुए सूरज का हुस्न है, ये शफक है, ये नीला आसमान है खूबसूरत, जरा ऊपर चले जाइए ऐसा सियाह भयानक खला है आपसे देखी भी नहीं जाएगी, अंधेरा बिल्कुल गुप है। सारा हुस्न सबसे हसीन सैयारा यही है, जब ऊपर से आप देखेंगे चांद पर जमीन को आप देखेंगे तो इतनी हसीन है, दिलकश लगती है, ये नीले रंग का एक घूमता हुआ ये है, इसकी रोशनी भी इतनी तेज है कि आप चांद पर बैठकर अखबार पढ़ सकते हैं, जमीन की रोशनी एक नीली ट्यूबलाइट की तरह जलती है, हसीन तरीन खुदा ताला का ये सैयारा है, हसीन तरीन पूरी कायनात, और इसकी सारी चीजें जो हसीन है, हसीन फूल है, दरिया है, दरिया में हुस्न है, सब्जे लहला रहे हैं, दरख्त है, चीजों में खुशबू है, मजा है, ये सब क्यों है, इसलिए है कि यहाँ बंधे रहते हैं खुदा के अखरज इबाद, और ये चीजें पुकार रही है कि अभी बंदों के लिए पैदा की गई है, जहां बंदे नहीं है वहां जरूरत क्या है, वहां तो ऊबड़ खाबड़ है, चांद की जमीन देखें तो दूर से चांद चांद लगता है, वो करीब से जाके देखिए तो सारे चांद की हकीकत खुल जाती है, वहां पर यानी दराड़े हैं, खड हैं बड़े बड़े गहरे, उड़ाइए रेत, बस कोई हुस्न नहीं, कोई खूबसूरती नहीं, इसलिए कि वहां खुदा के बंदे नहीं है। जितना हुस्न है चांद में वो सिर्फ वहां पर है जहां से आप देख रहे हैं, क्योंकि आपके लिए, आपकी आंखों के लिए, यहां से आपको नजर आता है। तो अल्लाह ताला ने जितनी भी जीनतें पैदा की हैं अपने बंदों के लिए पैदा की हैं, ये खुल्ला खुल्ला माल जाहिर है हकीकत, अखरिल इबादी वत्तय्यिबाती मिन रिज़्क, और खुदा ताला ने जिन चीजों को रिज्क में हलाल किया है वो चीजें कभी तुम्हारी रूहानी तरक्की की राह में रुकावट नहीं हो सकती है।
कभी तुम्हें रूहानी तौर से नुकसान नहीं पहुंचा सकती हैं, और जो पहुंचा सकती थी उनको खुदा ने खुद ही ममनू करार दे दिया है। जैसे खिंजीर है, यूरिक एसिड होता है खिंजीर में, आप इस्तेमाल करें, आप में बेहयाई आएगी, पहुंच आएगा खिंजीर का गोश्त इस्तेमाल करने से, उसको खुदा ने खुद ही ममनू करार दे दिया है, खुद ही मना कर दिया अल्लाह ताला ने। ऐसी सारी चीजों को जो आपके किरदार पर असरअंदाज हो सकती थी, जो आपके लिए नुकसान देती, उन्हें खबीसात में डाल दिया खुदा ने, तैयबात में रखा ही नहीं। तो वह तैयबात ही बिना रिस्क, जब अल्लाह ने जिन चीजों को तैयब कहा हो और जिन चीजों को अल्लाह ने हलाल करार दिया हो, ऐसी कौन सी अखले कुल है, पूछिए रसूल सल्लम, जो अल्लाह ताला को भी करेक्शन देने, अल्लाह ने आके हुक्म में करना चाहते हो कि नहीं भाई वो ठीक है, अल्लाह ने हलाल तो किया है लेकिन जरा नुकसान हो जाता है, क्यों बचने की जरूरत है, हलाल तो किया अल्लाह ताला ने, ठीक है किया है मगर नुकसान हो जाता है, ये नहीं। या ये कि शादी करने की इजाजत दी है अल्लाह ताला ने मगर ना करे तो जरा और अच्छा है, क्योंकि बाल बच्चों का झगड़ा के दुकान कारोबार की बीवी ये कर रही है, वो मांग रही है, सूद मांग रही है, अनका ढमका मकान बनाओ, रोज नए नए मुतालबे रहते हैं, परेशानी, आदमी नमाज पढ़े दीन फैलाए कि अपनी औरत के चक्कर में रहे, मारो लानत भेजो इसको, बस अल्लाह ताला की बात करो और अल्लाह ताला की तरफ लग जाओ, इस तरह की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि इस चीज़ को अल्लाह ताला ने जायज़ और जिस खुदा ने जायज़ करार दिया है, तो क्या खुदा ताला इस बात से वाकिफ नहीं है कि इन तमाम चीज़ों से सारे झगड़े पैदा होंगे, और ये सारे झगड़े पैदा होंगे तो ये मेरे जिक्र से गफलत कर जाएगा, ये सब खुदा ताला जानता है, वो यही तो देखना चाहता है कि आप इन सारी चीज़ों में पढ़कर भी, इन दिलकशियों में रहकर भी और इन झंझटों में पढ़कर भी अल्लाह ताला को याद रखते हैं कि नहीं रखते हैं, यही तो देखना चाहता है। तो खुदा ताला ने आपको अरसे इम्तिहान में डाला है, अल्लाह ताला फरमा रहा है कुलिया लिल्लज़ीना आमनू, आप कहें ऐ रसूल ये तो है ही ईमान वालों के लिए, ये चीजें दुनिया में जितनी भी चीजें हैं उनके ऊपर कोई हक नहीं है खुदा के मुनकरों का, खुदा के सरकशों का, खुदा के फूल, खुदा की बारिशें, खुदा की रजाएं उनके लिए हैं जो खुदा के अहकाम के आगे सर झुकाते हैं, उनके लिए हकीकत में वही हकदार हैं जो अल्लाह की एक नेमत को इस्तेमाल करने के बाद कहें कि अल्लाह तेरा शुक्र है, वो हकदार हैं अल्लाह की नेमत के, इनाम उनको दिए जाते हैं जो कि कदर कीमत जानते हैं, जो खुदा की नेमतों का इस्तेमाल करें और फिर कहें कि अल्लाह तेरा शुक्र है, वही हकदार हैं, वो काफिर थोड़ी हकदार हैं जो खुदा की नेमतें इस्तेमाल करके भी शुक्र नहीं करते, ये तो है ही ईमान वालों के लिए। लेकिन दुनिया में खुदा ताला ने चूंकि ऐसे इम्तिहान में पैदा किया है सबको, मुसलमानों को भी और काफिरों को भी, मोमिनों को भी और काफिरों को भी, इस इम्तिहान की मजबूरी है जिसकी बिना पर वो मुसलमानों के सिर्फ हिस्सा बटा लेते हैं और कभी कभी उनसे भी ज्यादा हिस्सा मार जाते हैं, ये उसकी मजबूरी है कि ये इम्तिहान हो रहा है यहाँ दुनिया में, इस मजबूरी में अलग नहीं कर सकते हैं, जैसे घुन के साथ गेहूं पीसते हैं ऐसे लोग फायदा भी उठा लेते हैं, मुमिनों के सत्ते में ये सब चीजें हैं, फायदा वो इसलिए उठा रहे हैं कि यहाँ पे अरसा इम्तिहान है और उनको इस्तेमाल करना ही है, ये उनके लिए नेमत नहीं है, ये तो मछली का घेंसवा है, घेंसवा लगाकर मछली का शिकार होता है, मछली बड़ी खुश है कि वो बहुत अच्छा गोश्त का बहुत अच्छा लगा लगा मिल गया मुझे तैयार, मुंह मारूंगी बस मजा आ जाए, और ये मारो इसमें कांटा छुपा हुआ है, इसमें एक कांटा छुपा हुआ है जिसका शिकार कर लेगा, ये कांटा चुभ जाएगा और ये इसका हिसाब देना पड़ेगा, इसलिए काफिर चाहिए समझे कि दुनिया की लज्जतें और नियमतें मेरे लिए हैं, और वो मुंह मार रहा है आगे बढ़ बढ़ के, लेकिन उस कांटे का एहसास नहीं जो उसमें छुपा हुआ है और जो उसका शिकार करने के लिए है, वो उसमें अपने आप को फंसा लेता है। अल्लाह ताला मोमिनीन को जो है फरमा रहा है और आगे एक बड़े फतेह की बात कह रहा है, कुलिया लिल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया, आप कहें ऐ रसूल ये सारी नियमतें, ये सारी लज्जतें, ये सारी जीनतें हैं ही मोमिनों के लिए, कुफार के लिए नहीं है, यहां इम्तिहान की मजबूरी में उनको मिल रही है, खालिसतन यौमल क़ियामा, और ये खालिस होंगी मोमिनों के लिए क़यामत के दिन, खालिस हो जाएंगी मोमिनों के लिए क़यामत के, ये एक बहुत बड़ा अल्लाह ताला ने इसके अंदर एक बहुत बहुत बड़ी बात फरमाई, क़यामत के दिन मोमिनों के लिए खालिस हो जाएंगी, इसका क्या मतलब, मतलब बयान किए, मतलब ये कि दुनिया में तो मोमिन भी शरीक है, काफिर भी शरीक है दोनों के लिए है, लेकिन नियामत कि दुनिया में तो काफिर भी मुसलमानों के साथ शरीक हो जाते हैं नियमतों में अल्लाह की और जीनतों में, लेकिन क़यामत में तो खालिस मुसलमानों ही के लिए हों, एक मतलब तो ये खालिस होता है अमल क़ियामत, और एक मतलब यह है इसका कि दुनिया में जितनी भी नियमतें और जितनी भी लज्जतें मिलती हैं वो खालिस नहीं होती, खालिस नहीं होती, हर दुख के साथ यहाँ पर एक दुख लगा होता है, आप जब भी मुस्कुराते हैं तो हर तबस्सुम के पीछे एक आज़म यहाँ छुपा हुआ होता है, खुशी और गम दुनिया में खुदा ने साथ साथ पैदा किए, दुनिया में एक खुशी भी ऐसी नहीं है जिसके साथ गम लगा हुआ नहीं, शादी होती है बाप माँ बाप बड़े खुश होते हैं कि बेटी हमारी शादी हो रही है,
लेकिन एक गम भी तो होता है कि जिंदगी भर की जो कमाई है वो हम दूसरे को दे रहे हैं, एक गम भी तो लगा होता है दुनिया में, खुशी के साथ एक गम लगा होता है। घर में औलाद होती है, खुशी होती है इंसान को, लेकिन उसके साथ जिंदगी भर उसकी बोझ किफालत का, तालीम तरबियत का भी तो उसके कानों के ऊपर आता है। इंसान दुनिया में न जाने कितने इज्जा और अकारिब से महरूम होता है, मोहब्बतें महसूस करता है आदमी कि नेमत है खुदा ताला की, लेकिन उसके अजीज अकारिब से छोड़ करके चले जाते हैं। मोहब्बत उसको सामान्य राहत बनती है, लेकिन यही मोहब्बत कांटा बनकर चुपती है जब उसका महबूब सरफ़त हो जाता है, उसकी औलाद, उसके बच्चे। यहाँ पर जितनी भी नेमतें हैं दुनिया में सबके साथ दुख का कांटा लगा हुआ है। गुलाब जैसे गुलाब का फूल है, फूल के साथ कांटे भी लगे हुए हैं, हर सुख के साथ यहाँ कोई ना कोई दुख लगा हुआ है। लेकिन ऐसा सुख जिसके साथ कोई दुख ना हो, खालिस सुख, ये सिर्फ क़यामत में है मोमिनों के लिए, खालिस यौम अल-क़ियामा, ऐसा सुख जिसमें कोई दुख नहीं है, किसी किस्म का कोई खरखशा नहीं है, खालिस नहीं, वो नेमतें जो खालिस हैं बिल्कुल, यानी दुख उसमें मौजूद नहीं, वो है क़यामत। लेकिन इसका एक और मफहूम और भी है जो पिछली आयत की रोशनी में आपके सामने आए, खालिस अमल क्या है। दुनिया में नेमतें आपको भी मिल रही हैं और कुफार को भी मिल रही हैं, उस सवाल का जवाब है जो आपको देने पड़ेगा। दुनिया में नेमतें आपको भी मिलती हैं और कुफार को भी मिलती हैं। आप भी मकान बनाते हैं, वो भी मकान बनाते हैं, उनके मकान आपसे ऊंचे होते हैं। आप खाते हैं, वो भी खाते हैं, वो आपसे अच्छा खाते हैं, बहुत सी जगह ऐसा आपसे अच्छा रहते हैं। और अल्लाह ताला तो फरमाता है कि अगर ये बात ना होती कि सारे लोग छोड़ बैठेंगे ईमान की राह को, तो मैं तो इन कुफार के महल सोने चांदी के बनाता और इनके जीने भी सोने चांदी के। होते मार जा रही है, इनके घर सोने चांदी के होते, जन्नतें हो जाती दुनिया ही में, मैं तो ऐसा कर देता कि इन्हीं को और यानी ये क्योंकि ध्यान की बात। तो उसी बात को अल्लाह ताला फरमा रहा है कि दुनिया में जितनी भी नेमतें और राहतें हैं सबके लिए, सबको मिल रही, तुमको भी मिल रही और उनको भी मिल रही, लेकिन ये खालिस होता यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन ये सारी दुनिया की नेमतें और सारी राहतें क़यामत के दिन जाकर के अजाब बन जाएंगी। पैसा तो बहुत खींच रहे हैं, लेकिन जब हिसाब देना पड़ेगा, ऑडिट होगा, तो सब जनाब सबको सब पता चल जाएगा और फिर कष्ट आएंगे, एक एक पैसे का हिसाब देना मुश्किल हो जाएगा। जब तो वो सारी चीजें सुहाने रूह बन जाएंगी, सुहाने रूह बन जाएंगी, कुफार की सारी नेमतें उनके लिए अजाब बन जाएंगी क़यामत के दिन। लेकिन ईमान वालों को जितनी भी नेमतें दी गई हैं वो उनके लिए वहां अजाब नहीं बनेंगी, बल्कि वो उनके लिए वहां खालिस होंगी, यानी उनको वहां नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल जाएगा, NOC मिल जाएगा। खालिसतन का मतलब ये है कि नो ऑब्जेक्शन मिल जाएगा, खालिसतन यौमल क़ियामा क्लियर हो जाएंगे वो, बिल्कुल उनकी सारी नेमतें जो है ऑब्जेक्शन फ्री होंगी वहां पर, खालिसतन यौमल क़ियामा। और जितनी कुफार को दी गई हैं नेमतें, इन सबके एक एक बात से चेक कर लिया जाएगा, एक बात से पूछ लिया जाएगा। खालिस का एक मतलब ये होता है, खालिस दुनिया में क़ियामत, कि सारी नेमतें नेमत ही बन के मिलती हैं मोमिन ईमान वालों को, लेकिन उनको नेमत बन के नहीं मिलती हैं, उनको जवाब देना पड़ता है, जवाबदेही करना पड़ेगी। और मोमिन को नेमत बन के मिलती है, इसलिए मोमिन के लिए वो नेमत खालिस नेमत है और उनके लिए जो है वो सब्जेक्ट है जवाब देने का, खालिस दुनिया में क़ियामत। तो ईमान वाले क़ियामत के दिन देखेंगे कि उनकी नेमतें ऑब्जेक्शन फ्री हैं, खालिस दुनिया में क़ियामत। कज़ालिक, इस तरह से हम अल्लाह ताला बतौर इम्तिहान फरमा रहा है, नुफस्सिरुल आयात लिक़ौमिन यालमून, उन लोगों के लिए हम खोल के बयान करते हैं जो जानने वाले हैं, यानी जो जानना चाहते हैं, लिक़ौमिन यालमून, जो जानना चाहते हैं उनको हम खोल खोल के पूरी बात बताया करते हैं। कुल इन्नमा हर्रम रब्बी अल-फवाहिश, और इनको ये भी बताएं बल्कि मेरे रब ने तो फवाहिश को हराम किया है, इन चीजों को हराम नहीं किया है। इन चीजों के लिए आदमी जब जीने लगता है और अल्लाह तबारक तआला को फरामोश कर देता है, तो फिर आदमी फवाहिश की राह पर बढ़ता है। जब तवाज़ु से आदमी महरूम हो जाता है, फवाहिश की राह पर बढ़ता है, उसको खुदा ने हराम किया। फोहश सिर्फ उसी को नहीं कहते जिसको आप फोहश कहते हैं, यानी जिसको उर्दू में जिसको फोहश कहा जाता है, रहना यानी जिनसी मामला को फोहश कहा जाता है उर्दू में, अरबी में फोहश के माना इससे आगे बढ़कर, फोहश का मतलब हर वो गुनाह है खुल्ला खुल्ला बेहजाई के साथ आपको बैठने की रखकर अल्लाह के एहसान को फरामोश करके गुनाह किया जाए, हर वो चीज फहुश है। तो अल्लाह ताला ने फहुश से मना फरमाया है, इन्नमा हर्रम रब्बी अल-फवाहिश मा ज़हर मिन्हा व मा बतन, चाहे वो खुलेगी हो, ज़हर हो, चाहे बतन हो, या चाहे वो अंदर छुपी हो आपके जहन में और आपके दिमाग में हो, जिंदगी में उसका इजहार चाहे ना हो रहा हो, जिंदगी में तो बहुत ही पारसा बने हुए हैं, बेहद पारसा बने हुए हैं, और अंदर वो जो है जलसुमा छुपा हुआ, अंदर वो बीज छुपा हुआ है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है असल चीज तो वो है जो तुम अपनाए हुए, इससे मना किया है, जिससे मना किया है वो तो आप कर रहे हैं, और जिससे
जिसने मना नहीं किया है उसमें आप तकवा झाड़ रहे हैं, उसमें आप तकवा भगा रहे हैं। जो खुदा की तरफ से इजाजत है उसमें तो आप बहुत बारीक छान रहे हैं, मच्छर छान रहे हैं, और जिसकी खुदा की तरफ से ममानियत है वहां पर ऊंट आप हजम फरमा रहे हैं। कुल इन्नमा हर्रमा रब्बी अल-फवाहिश, बल्कि खुदा ने तो फवाहिश को हराम किया था जो आपने अपना रखा है। मा ज़हरा मिन्हा वमा बतन, और चाहे उसका जाहिर हो चाहे बातिन, यानी जिंदगी में नजर आए वो फौश या नजर ना आए, खामखा जो है मक्कारी घाट के सुस्त चल रही उसको कहते हैं आती, चल सकती है, तेज भी दौड़ सकती है, दौड़ने पाया तो खूब दौड़ती है, लेकिन मक्कारी घाट का जो है बैठ गई उसको आसिम कहते हैं। तो इसम कहते हैं गोया कि इस हकीकत को कि आदमी गुनाह की हकीकत यह है कि आदमी चाहे तो खुदा की दास कर सकता है, लेकिन खामखा बिला वजह बस ढील डाल रहा है और सुस्ती में गुनाह कर रहा है। वो गुनाह जो आदमी की अपनी जात तक महदूद है उसको अरबी में इसम कहते हैं, और वो गुनाह जो दूसरे तक पहुंचता है जिसका असर उसको बगी कहते हैं, जैसे मकान में आग लगाना, किसी के किसी को कत्ल कर देना, जिसका नतीजा दूसरे को भुगतना पड़ता है वो अलबाकी है। और जो गुनाह सिर्फ मुश्तक है, नमाज नहीं पढ़ी मैंने और ये मेरे हिसाब में गुनाह लिखा जाएगा, ये इस्म कहलाएगा। तो खुदा ताला ने इस्म से भी मना फरमाया और बगी से भी मना फरमाया, और इस्मा वल बगिया, वो गुनाह जो तुम्हारी जात तक महदूद है और वो गुनाह जो दूसरों पर असरअंदाज होते हैं, उन दोनों से अल्लाह ताला ने मना फरमाया। व अंतुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज्जिल बिही सुल्ताना, और इस बात से खुदा ने मना फरमाया कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक करो बगैर बिला किसी दलील के। खुदा के वजूद के लिए तो किसी दलील की जरूरत नहीं है, वो तो बदाहतन मौजूद है। अल्लाह के आज़ाब का इनकार कर कौन सकता है? खुदा की जात के लिए तो कोई दलील ना खुदा मांगता है ना कोई दुनिया में मांगता है, उसके लिए किसी दलील की जरूरत ही नहीं है। अल्लाह ताला की जात के लिए ये पूरी कायनात फिजाए मेहर माह जो है आपके सामने, ये सितारे सैारे ये खुशबुएं ये जिंदगी हलचल, ये सब कुछ एक अल्लाह के वजूद का सबूत है। खुदा ताला ने इस कारखाने निज़ाम को कायम किया है। दुनिया में तमाम मुश्रिक कौमें इसलिए खुदा के वजूद को मानती हैं, इसलिए अल्लाह ताला वजूद को मनवाने की बात नहीं कर रहा है। उसके लिए कोई दलील ये नहीं कह रहा कि बगैर दलील के खुदा को माना कि नहीं माना, बल्कि ये कह रहा है ये कि तुम खुदा के साथ शरीक करते हो इसके लिए दलील चाहिए। खुदा के वजूद के लिए किसी दलील की जरूरत नहीं है, लेकिन ये कि खुदा के साथ कोई और भी इसके इख्तियारात में शरीक है इसके लिए दलील चाहिए। तुम्हारे पास क्या दलील है इस बात पलट के? तुम यूं नहीं कह सकते हो कि अल्लाह के वजूद की तुम्हारे पास क्या दलील? अल्लाह के वजूद तो तुम भी मानते हो, खुदा के वजूद का तो कोई इनकार कर नहीं सकता है, हमसे तो कोई पूछ ही नहीं सकता है अल्लाह के वजूद के बारे में। लेकिन मुश्रिक से हम पूछ सकते हैं कि तुम खुदा के वजूद को जब मानते हो वो तो पूरी कायनात उसके लिए दलील है, तो शिर्क की दलील तुम कहां से लाए कि कोई और भी है जो उसके साथ इख्तियारात में शरीक है? उसके लिए दलील चाहिए, उसके लिए कोई दलील किसी के पास नहीं। वान तुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज्जिल बिही सुल्ताना, तुम खुदा के साथ शरीक करते हो बगैर किसी दलील के। शिर्क के लिए कोई दलील कायनात में मौजूद नहीं है, अल्लाह के लिए तो पूरी कायनात दलील है, लेकिन शिर्क के लिए कोई दलील किसी के पास मौजूद नहीं है। इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहा है कि शिर्क बगैर दलील के किया जाता है। वान तुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज्जिल बिही सुल्ताना वान तकूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून, और ये कि तुम अल्लाह के बारे में वो बातें कहो जिनकी तुम्हें कतई खबर नहीं है, इल्म यकीनी तुमको हासिल नहीं है। दुनिया में हकायक का इल्म इंसान को यकीनी तौर से मिलता नहीं, इंसान के पास जानने की जितनी भी चीजें हैं अकल है आदमी की, वो आदमी को धोखा देती है। अकल तो दलाइल तराश लेती है, आप जो जैसा चाहें दलील वैसे बना के दे देगी अकील आपको, अकील से कोई हकीकत नहीं मालूम होती है हर चीज के लिए। दुनिया में न जाने कितने घूम रहे हैं, हर एक दलील ले फिर रहा है, हर एक के पास दलील है, हर झूठा हर वकील को अपने झूठे वकील की दलील मिल जाती नहीं मिल जाती है, खूब मुकदमा लड़ाता है, घंटों घंटों महीनों महीनों लड़ाता है, खालिद झूठ के ऊपर हवा में गिरे बांधता है। दलील अकील हर चीज की दे देती है, कमिस्टों के पास भी दलीलें हैं, कुफार के पास भी दलीलें हैं, हर एक के पास दलीलें हैं। अकल जो है किसी चीज को जानने का तरीका नहीं है, साइंस भी किसी चीज को जानने का तरीका नहीं है। साइंसदान पहले जमीन को क्या कहा करते थे? गोल कहा करते थे, और अब कह रहे हैं गोल नहीं है। पहले गोल कितना यकीन था, गोल है गोल है गोल है, अरे गोल ही गोल कह रहा था, अब पता चला गोल नहीं जमीन, अभी अपने ही नजरियात तोड़ दिए। तो यकीनी तौर से साइंस भी नहीं बताती है किसी बात, और अकल तो भी दलाइल को जो है फराहम कर लिया करती है, जैसा आपने सोच लिया वैसे दलील आप बाद में बना लिया करते हैं, कहते हैं मैंने अकील से इस बात को जाना, ये सब गलत बात है, जो आपकी दिल में समा गई दलील आप उसके इस्तेमाल कर लेते हैं। मैंने एक बार आपको लतीफा सुनाया था कि शराबी साहब से बदिरा समझाया कि शराब नुकसान देती है, शराब नुकसान देती है, नहीं भाई शराब पर आपको नुकसान नहीं देती, इनका भी इनको साबित करो, ये एक्सपेरिमेंट का जमाना है, साइंस का जमाना है, दराइल का जमाना है, साबित करके दिखाओ। केच वाला है, केच वाला के एक साहब ने जो है बोतल के अंदर फेंका, ये देखिए केच में जाती मर गया उसने बोतल में,
देखिए क्या साबित हुआ, बोतल में हमने डाला कितनी खतरनाक चीज है, आपने क्या हासिल कर देगी सेहत का। चलिए इससे क्या साबित हुआ, इससे ये साबित हुआ कि शराब पीने से पेट के कीड़े बढ़ जाते। तो दलाइल की अकल तो दलाइल तलाश लेती है, जैसा भी जो भी आपका नजरिया है और जो भी आपका जहन है उसके मुताबिक आपकी दलील आपको बना के दे देगी अकल। अकल से कोई चीज नहीं मालूम होती, अकल इसलिए धोखे खाती है, और अगर अकल हमें हकीकत बता देती दुनिया में किसी बात में झगड़ा ही ना होता। इस बात को हम सब जान लेते हैं, हकीकत को हम सब जान लेते, कोई झगड़ा ही ना होता, सारे हकीकत जान लेते, फिर हर बात में झगड़ा हर बात में लड़ाई क्यों है। देखिए अकल इसको उधर पहुंचा रही है, दूसरे को उधर पहुंचा रही है, ख्वाहिश वो बेवकूफ बना रही है, साइंस वो बेवकूफ बना रही है, फिर कहां से मालूम है हमें इल्म हकीकी। इल्म जानने का एक ही जरिया इल्म हकीकी का, कि वहां से इल्म हासिल किया जाए जो सच्चाई में इल्म है, वही के अलावा दुनिया में यकीनी तौर से जानने का कोई जरिया नहीं। अल्लाह के पैगंबर हमें जो हकायक का इल्म देते हैं, जो बताते हैं, जो खुदा ताला की तरफ से हमको निजाम मिलता है, वही हकीकी होता है, वही हकीकी इल्म पर मबनी होता है। इसलिए कि अल्लाह ताला इल्म हकीकी का सच्चा है, वहां से जो चीज आती है उसमें जहालत नहीं होती है। इसलिए मजहब इस बात में यकीन करता है, इस्लाम इस बात में यकीन करता है कि वही की इसलिए जरूरत है कि इंसान हकायक को नहीं जान सकता, इंसान के पास जो चीजें हैं वो उसको सही सही बात बता नहीं सकती, अधूरी लाइट है, बिल्कुल डिम सेल है, बिल्कुल इंसान के पास पूरी राह दिखा नहीं सकते। इसलिए पैगंबरों की जरूरत है, वही की जरूरत है, रिसालत की जरूरत है, ताकि अल्लाह की तरफ से यकीन तौर से हमें मालूम हो जाए सच क्या है, झूठ क्या है, हक क्या है, बातिल क्या है, हमारी हमारी यकीन हमको ठीक से बता नहीं सकती है। तो अल्लाह के बारे में इल्म हकीकी तो वही हो सकता है जो अल्लाह की तरफ से आए। तुम्हें हक नहीं है कि तुम अपनी तरफ से कुछ कहो, अल्लाह ताला हमारा है। वली कुल्ली उम्मतिन अजल, और हमने हर उम्मत के लिए एक अजल मुकर्रर की है, एक मुद्दत मुकर्रर की है। फैजा जा अजलहुम, और जब वो आ जाती है, ला यस्तअखिरून सआतम वला यस्तक़दिमून, तो आदमी न एक लम्हा आगे हो सकता है न एक लम्हा पीछे हो सकता है। हमने गोया के बाद लोगों ने इसके तर्जमा ये किया कि हर एक चीज जो है अजल यानी कि तबाही के एक वो होता है, वक्त होता है, और जब वो तबाही का वक्त आ जाता है तो उससे न एक मिनट आगे को बढ़ सकता है न एक मिनट पीछे को हट सकता है। तो इसमें सवाल उठाया गया लोगों ने कि ये यस्तक़दिमून तो खैर करो ठीक है, ये यस्तअखिरून तो खैर ठीक है, लेकिन यस्तक़दिमून क्यों। मान लीजिए कि 10 मई सन 95 को एक कौम को बर्बाद होना है 10 बजे, और 10 मई सन 95 के 10 बज गए तो ये तो ठीक है कि आगे को मोहलत नहीं मिल सकती इसको, अभी 10 बजे खत्म हो जाएगी। लेकिन ये अल्लाह ने क्या कह दिया कि न एक न पीछे हट सकती है, जब 10 मई आ गई तो फिर 8 मई आएगी कैसे। तो आ गई, जब वो मोहलत आ गई, जब वो अजल आ गई, तो अल्लाह को ये कहना चाहिए था कि जब मोहलत आ जाती है तो फिर वो आगे को मोहलत नहीं मिलती। ये क्या कह दिया कि पीछे को भी नहीं मिलती, वो तो आ गई। ला यस्तअखिरून सआतम वला यस्तक़दिमून, जब मोहलत आ जाती है तो ना कोई एक साथ पीछे हो सकता है ना एक साथ आगे हो सकता है। वो साथ तो आ गई, पीछे का क्या सवाल है। यूं कहें कि आगे नहीं हो सकता है, बस आगे 10 की 11 मई नहीं हो सकती है, लेकिन 10 मई आ गई तो 9 मई हो कह सकती है। तो ये बात अल्लाह ताला ने क्यों फरमाई कि ना कोई एक कदम पीछे हो सकता है ना एक साथ आगे हो सकता है ना एक साथ पीछे हो सकता है, इसको आप समझ लें। अजल का तर्जुमा क्या है, अजल का मफहूम क्या है। अल्लाह तबारक ताला ने दुनिया में एक जाब्ता बनाया है, खैर और शर दुनिया में चल रहा है, और अल्लाह ताला सबको देख रहा है, खैर भी बर्दाश्त करता है वो और शर भी बर्दाश्त करता है, और इसका एक कम्बिनेशन एक इम्तिजाज होता है। अल्लाह ताला एक मखसूस तनासुब के साथ बर्दाश्त करता रहता है, दुनिया में खैर भी चलता रहता है, शर भी चलता रहता है, गुनाह भी चलता रहता है, सवाब भी चलता रहता है, ये सब अल्लाह बर्दाश्त करता है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसकी भी एक लिमिट मुकर्रर की है, कहां तक वो बर्दाश्त कर सकता है, गुनाह को दुनिया में कहां तक बर्दाश्त कर सकता है, इसकी एक लिमिट होती है। और जब कोई कौम उस लिमिट तक पहुंच जाती है, उस लिमिट तक, तो फिर उसकी बर्बादी का फैसला अल्लाह ताला करता है, और जो फैसला होता है फिर उसमें कोई तरमीम तरजीह नहीं। अजल से मुराद यहां पर वो मुद्दत नहीं है जो बर्बादी के लिए मुकर्रर की गई है, बल्कि अफाल और अमाल में वो लिमिट है जहां एक कौम पहुंच जाए तो उसकी बर्बादी का फैसला हो जाता है, एक सरहद बर्बादी की। इससे आगे कोई कौम बढ़ती है अगर, और जब तवाज़ुन जिंदगी से महरूम हो जाता है, जब फौशा की राह पर चल निकलती है, और जब इस दर्जे का फौश जिंदगी में आ जाए और इस दर्जे का तुग़यान आ जाए, तो फिर अल्लाह तबारक तआला फिर फैसला फरमा देता है कि अब ये बर्बाद कर दिए जाएंगे, उनकी बर्बादी का फैसला हो जाता है, और फैसले से कोई दर्द नहीं होती। ये इस शादी गिरामी के अल्लाह ताला का मतलब है। ये उसूल अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि अल्लाह ताला दुनिया की जीनत को हराम नहीं कर रहा है, दुनिया के रिस्क को हराम नहीं कर रहा है, खाइए पीजिए सब काम कीजिए, अपनी फितरी ख्वाहिशात को पूरा कीजिए, लेकिन इसके हाँ में इतना आगे आप बढ़ जाएं कि खुदा को फरामोश करें, बंदगाने खुदा के हकूक मानने लगे,
दूसरों का छीनने लगे और छीनने के बाद उस पर कब्जा करने लगे और फिर तुगयान और सरकशी का एक आलमदारी हो जाए और आप इस तवाज़ुन और क़िस्त से आगे बढ़कर के दुनिया को फसाद से भर दें तो फिर अल्लाह ताला का दस्ते ग़ज़ब हरकत में आता है और क़ौम फ़ना बर्बाद हो जाती है। उसके लिए खुदा ताला के उसूल ज़ाब्ता और एक अजल है, एक लाइन ऑफ डिमार्केशन है, एक सरहद है, वहां पर खुदा ताला बर्बादी का फैसला फरमाता है। बिल्कुल उम्मतिन अजल फ़ैज़ा अजलहुम, जब वो उस हसरत तक पहुंच जाती है कौम, अमालो अफ़ाल में उस गंदगी तक पहुंचने लगती है, तो अब उसके लिए अल्लाह ताला कतई तौर से फैसला फरमा देता है तबाही का, तबाही की डेट का, जिसमें कोई दरमियान तस्दीक नहीं हो सकती। ये मतलब इसका कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाही लती, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इससे पूछिए कौन हराम कर सकता है अल्लाह की उस जीनत को जो उसने अपने बंदों के लिए निकाली है और उस रिस्क को जो उसने अपने बंदों के लिए पाकीज़ा करार दिया है। आप इससे कहें कि दरहकीकत ही तो होता ही ईमान वालों के लिए है दुनिया की जिंदगी में और सिर्फ खालिस होकर होगा ये क़यामत में मोमिनों के लिए। इस तरह से हम अपनी आयात बयान करते हैं लोगों के लिए जो हक़ाइक़ को जानना चाहते हैं। आप इससे कहें बल्कि मेरे रब ने तो फवाहिश को ममनू करार दिया है, चाहे वो खुले तौर से नजर आए चाहे वो दिल के अंदर छुपे हुए, और उसने गुनाह को और उसने नाहक ज्यादती को ममनू करार दिया है, और ये कि तुम बगैर किसी दलील के शिर्क करते हो इस बात को उसने ममनू करार दिया है, और ये कि तुम अल्लाह के बारे में वो सब कुछ कहते हो जिनका हकीकी इल्म तुमको हासिल नहीं, इसको अल्लाह ताला ने ममनू करार दिया है। हमने हर कौम के लिए एक सरहद मुकर्रर की है और जब कोई कौम उस सरहद तक पहुंच जाती है तो फिर उसकी बर्बादी के फैसले में कोई तकदीम दाखिल नहीं की जाती। उस सवाल सरहद के बारे में वो लोग जो मुशरिक थे ना, जो मुशरिक थे, जो लोग जिंदगी में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जिंदगी में तवाज़ुन का रास्ता अपनाइए, जिंदगी में अल्लाह ताला से हिदायत लेने का रास्ता अपनाइए, अल्लाह ताला ये चाहता है, जो नेमतें उसने तुम्हें दी हैं, जो चीज़ें उसने तुम्हारे लिए हलाल की हैं उसके बताए उसूल ज़वाबित यही है, ठीक यही है जो वो देता है, इसी में हक है, यही सच है, इसको खुदा ने ममनू करार नहीं दिया। तुम आगे बढ़कर जो अपनी तरफ से ही कहते हो नहीं ये मना है नहीं वो मना है, तो गोया तुम ये शिर्क करते हो, गोया अल्लाह ताला के इख्तियारात में शरीक होने की कोशिश करते हो, रिस्क अल्लाह का हराम हलाल तुम कर रहे हो, ज़ीनत अल्लाह की हराम हलाल तुम कर रहे हो, तो इस तरह तुम गोया शिर्क कर रहे हो, तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाला हिसाब है। जो चीज मना है वो तो तुम कर रहे हो, और जो अल्लाह तबारक ताला ने जो नेमतें और जो ज़ीनतें पैदा की हैं उसके बारे में तुम्हें क्या हक है दखल देने का, उसने जो चीज़ें हलाल की है वो तो हराम किए दे रहे हो, और जो हकीकत में हराम है यानी खुदा के इख्तियारात में शरीक करना अपने आप को उसको तुम हलाल समझ रहे हो। ये गोया उनको जवाब इल्ज़ामी है कि गलत काम तो तुम कर रहे हो, ना कि ये मुसलमान जो कि फितरी तकाजों के ऊपर चलने को ममनू नहीं समझते। सवा सात बजे शुरू हो जाएगा। ربنا إنا سمعنا منادي ينادي لمن ينادي ربنا ربنا سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين